जय सावरिया सेठ की भैया। हाँ तो भैया मानसून के इस मौसम में सेठ श्री मेंस वियन ने रेनकोट अपडेट कर दी है और आपके ऑफर रेट में मिलने वाले हैं, तो आइए बताते हैं। तो आपको ये वाला रेन सूट मिलने वाला है मात्र 550 रुपए। और ये 550 में आपको रिवर्सिबल रेन सूट मिलेगा। आप देख सकते हैं प्रीमियम क्वालिटी है और इस जैसा रेट आपको कहीं नहीं मिलेगा। डबल रिवर्सिबल सूट है ये। एक हमारे पास इसमें ये क्वालिटी है, ये भी रिवर्सिबल आने वाला है। आप देख सकते हैं बिल्कुल प्रीमियम क्वालिटी है। और इसके रेट की बात करें तो इसका रेट रहने वाला है मात्र और मात्र 450 रुपए। रॉक स्टार कंपनी का आएगा। इसमें 3 कलर मिलेंगे, ग्रे, ब्लू एंड ब्लैक।